भाई ये हमने कूलेंट टैंक बना रखा है, इस पे बंदा वेल्डिंग मार रहा है। बहुत लंबी है एक तरफ से। ये हमारे वेल्डर है, वेल्डिंग मारो। वेल्डर बना रखे हैं बड़ी। फीडर साहब है, वेल्डर साहब है, दो काम करते हैं। बहुत बड़ी सी कंदर बना रखे हैं डालने के लिए। और एक दूसरा पार्ट बना हुआ है, जिसमें बंदा ग्राइंडर मार रहा है, वो ओके हो चुका है। दूसरे पे काम चल रहा है।